अस्सलाम वालेकुम। तो हम जा रहे हैं जमील मेमन सोसाइटी। तो बस टूल क्रॉस कर रहे हैं मेरे भाइयों। आज का मौसम भी बहुत शानदार है, तेज़ हवाएं चल रही हैं भाई। तो जनाब हम इंटर हो चुके हैं जमील मेमन सोसाइटी में। फिब्बी के पास से गुजर रहे हैं और आप देख सकते हैं ट्रक में 2 घोड़े जा रहे हैं, पता नहीं किस फार्म पे जा रहे हैं। तो भाइयों हम आ चुके हैं एनसीएफ कैटल फार्म के गेट के पास। तो चले देखते हैं अंदर क्या सिचुएशन है काम की। तो भाई बैठक का रूम तो प्रॉपर तरीके से जो है वो रेडी होने की तरफ है। और ये तो देखें एनसीएफ की टीम खड़ी हुई है। वनडे की जगह बन रही है भाई, जहाँ वनडा तैयार होता है, बनता है, मिक्स होता है। अच्छा खासा काम जो है वो माशाल्लाह खिंच चुका है। एनसीएफ कैटल फार्म का ठेकेदार और बाकी तमाम लोग खड़े हुए हैं भाई। लेबर भी काम में ज़ोर शोर से लगी हुई है। ये हैं डैनी साहब। हसन साहब, सफ़ान, मिस्टर मानी। तो भाई देख सकते हैं कि आप ट्रक आ गया भाई। अब जो है इसमें से अनलोड किया जाएगा। तो तेरी खैर भाई। हमारे पेज और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें।